खोर्धारू विपुल परिमाणर कप सिरप जबत 850 बोतल कप सिरप जबत करिछि खोर्धा शिल्पांचल थाना पुलिस। कप सिरप चालाण हेउथिबा खबर पाई खोर्धा जटणी रास्तार बीएसएफ पाख पड़ियारे चढ़ाऊ करिथिला पुलिस। आउ चढ़ाऊ बेले 850 बोतल कप सिरप जबत होइछि। एथिस 1,27,000 नगद कैश भी जबत करा जाइछि। 3टी कार 3टी बाइक सह 5टी मोबाइल जबत होइछि। एने खोर्धा एसपी अधिक आलोचना करिसेंति हम प्रतिनिधि लोहित नारायण महापात्र। गदा है कप सिरप मो कैमरा पर्सन को कह देखापी दर्शक को देखु ये गोटे कि दुईटे बोतल नुह 850 बोतल कप सिरप रही जहाँकि 50 लिटर गोटे बोतल 100 ग्राम रोचे कप सिरप एस्कफ या ना रही यार दाम रही प्राय पखापाखि 400 टंका रही गोटे बोतल दाम रही ये दुकान भ्रम सृष्टि कर दुकान नुह ये हूँ पुलिस जबत कर बेआईन कप सिरप को या सहित 1,27,000 टंका जबत होती 5टी मोबाइल फोन और एपट कहि कैमरा पर्सन को देखापी ये 3टी कार जबत होती गोटे स्कूटी और 2टा बाइक जबत होती। एठी जो मैंने अच्छा ये 4 जन होती ये कप सिरप बेपार करुले स्टकेज रही ये केवल खोर्धा जिले में सीमित नुह खोर्धा बाहर विभिन्न जिला को ये संक्रमण करिछि ये जो बेपार अपर पक्षरे जब आम कहीपर राज्य बाहर को मध्य ए बेपार चली चोरा चालान होता कप सिरप जो माने ड्रग्स माने कप सिरप विभिन्न प्रकार जो निशा कारबार रही कप सिरप जाऊँगी सीधा सड़क आम सहित जोड़ी होती खोर्धा एसपी सर न्यूज 7 को आपको स्वागत करुच्छू गोटे बड़ सफलता पुलिस कहुपर या नहीं सारे कौन कहे योजना केमती थिला एवं आप एत परिमाण में कप सिरप ये जबत कले सर ये खोर्धा जिलापाई गोटे नुआ पदक्षेप बोली कहुपर सर कौन कहे नहीं आमर मोदी पड़िया इंडस्ट्रियल पीएस अंडर आम खबर पाइलु कि इलीगल ट्रेड चलुची कप सिरप रो आमर सांगे सांगे इंडस्ट्रियल पीएस रो गोटे टीम गठन कराइला इंस्पेक्टर उमेश कुमार अधीन रे और ये रेड रे पाइलु कि टोटल 850 कप सिरप और कैश ऑफ 1,27,000 3टा 4 व्हीलर 3टा 2 व्हीलर आउ 5टा मोबाइल फोन आम सीज कर पारिछु आउ 4टा अक्यूज्ड को आम धरिबा पाई सक्सेसफुल होइछु और इन्वेस्टिगेशन जारी रही। इन्वेस्टिगेशन रे आम पाइछु कि एमानंकर जो सप्लाई करुथिले लोक से माने यूपी रो लोक मैंने अच्छा धरवा भी आम उद्यम स्टार्ट हो जाइए और ये जो आम पाइछु कि ये कप सिरप हिमाचल प्रदेश रू तार मैन्युफैक्चरिंग होता। शिल्पांचल पुलिस हाथ लगी ये सुराग और सफलतार सहित 4 जन को गिरफ्त करने सफलता अर्जन कर खोर्धा पुलिस। अपरपक्ष जदि आम कहीपर आगामी दिन में खोर्धा जिला पुलिस पक्षर एभली चढ़ऊ जारी रहा नहीं खोर्धा एसपी सूचना देते। खोर्धा कैंप पर्सन शिवसिंह सह लोहित महापात्र न्यूज 7।